आज हम बात करेंगे अक्सीर सुरफा के बारे में। ये यूनानी मेडिसिन है। दवाखाना तिबिया कॉलेज इसे बनाती है। ये खांसी में और आपके रिस्पिरेटरी ट्रैक में जो बलगम जम जाता है उसे निकालने में बड़ा ही कारआमद है। सूखी खांसी हो या काली खांसी हो या बहुत पुरानी खांसी हो, इसे इस्तेमाल करने से मुकम्मल खांसी दूर हो जाती है और बलगम को बड़ी ही तेजी से आपकी सांस की नाली के जरिए इसे निकालती है। इसके नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है। सारे इंग्रेडिएंट इसके नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है। ये मार्केट में 10 ग्राम में अवेलेबल है। इसको इस्तेमाल करने के लिए आप रोजाना 4 ग्राम अक्सीर सुरफा मिक्स करें शहद, हनी, बटर और क्रीम में और उसे चाट ले 3 से 4 बार दिन में। और इसे आप दूध के जरिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही अगर खाने में आप रोज के डाइट में अगर बादाम और नेचुरल ड्राई फ्रूट इस्तेमाल करेंगे तो बड़ा ही अच्छा रिजल्ट आएगा। बच्चे इसे 2 ग्राम ले और बड़े इसे 4 ग्राम ले। मार्केट में ये 10 ग्राम में और 59 रुपए में 59 रुपीज में अवेलेबल है। आपको ये वीडियो कैसा लगे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू।